सो गाइस आज हम खोलने वाले हैं हमारा डिब्बा। तो चलते हैं, देखते हैं उसमें से क्या निकलता है। चलो, और ये रहा डिब्बा, देखते हैं इसमें से क्या निकलेगा। चलो खोल रहे हैं। हमारी कैंची निकाली, हमारी सीजर, और ये रही। खोल देते हैं इसको, काट के छेद मारेंगे। खोल दिया साइड से इसे, और इधर से भी इसको मैं पूरे खोल रहा हूँ क्योंकि मेरे पे टाइम नहीं है। और देखते हैं अब इसमें से क्या निकलने वाला है। क्या ट्रक है।